खांसी लगातार परेशान कर रही है? चलिए सिर्फ 30 सेकंड में इसका साइंटिफिक इलाज समझते हैं। सबसे ज़रूरी है ज़्यादा पानी पीना। इससे बलगम पतला होता है और खांसी कम होती है। सूखी खांसी में रात को 1 चम्मच शहद लें। शोध के अनुसार यह खांसी को शांत करता है। अगर बलगम वाली खांसी है तो भाप लेना सांस की नलियों को खोलता है। साथ ही विटामिन सी वाले फल इम्यूनिटी पावर को बढ़ाकर रिकवरी तेज करते हैं। अगर खांसी 3 हफ्तों से ज़्यादा रहे तो इसे डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। अगर ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।